Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो दोस्तों, आप कहाँ हो? हिंदी के एक और नए वीडियो में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आपको बताऊँगा नहीं, मैं आपको कुछ दूंगा। जैसे अगर आपको वाइन्स का चैनल शुरू करना है, जैसे कि बीबी को वाइन्स जैसा, भुवन बाम जैसा, अगर वाइन्स का चैनल शुरू करना है तो आपको उसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होता है आपका साउंड इफेक्ट। तो अगर आपके वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं होगा तो आपका जो भी फ़नी मोमेंट होगा वो लोग इन्जॉय नहीं कर पाएंगे। तो जैसे बीबी को वाइन्स अपने साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं, मैं आपको सभी साउंड इफेक्ट उनके आपको मैं दूंगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और तो आपको मैं वही साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ। तो चलिए, मैं आपको इस वीडियो के आगे मैं आपको वही साउंड इफेक्ट पूरा सुनाने वाला हूँ। आपको सुनने का उसको डाउनलोड कर लीजिए किसी भी लिंक से, डिस्क्रिप्शन से। फिर आपको जो साउंड इफेक्ट यूज़ करना है उसको ट्रिम करके आप यूज़ कर सकते हैं। तब आप साउंड इफेक्ट आपको एक मिनट तक का लगभग मिलेगा। आप उसको ट्रिम कर करके छोटे साउंड इफेक्ट बना सकते हैं। तो अगर आपको वाइन चैनल बनाना है तो आपके लिए बहुत मदद करेगा। तो चलिए, मैं आपको सुनाता हूँ पूरा साउंड इफेक्ट, उसके बाद मेरा वीडियो ख़त्म हो जाएगा और उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साउंड इफेक्ट का। उम्र सारी ओह नो गपदा पदा पदा प गपदा सा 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 गपदा पदा पदा